पड़ गयो अठू पड़ने शू एर ए ईंटा की दीवार जी की पड़ गई छान पड़ गई। छान में घाया टोकड़िया बंदड़ा। अभी बारिश का मौसम हो रहा है और माँ और सुलोचना दोनों घास पट रही है जो घर के पिछली साइड में है। ये देखो माँ ही घास पट रही है, बिना सुलोचना ही घास पट रही है। जी का छोटा छोटा टोकड़ी है बन लंबा बन दिया आम टीचर बोक रहे नी वास्ते मैं थाने थोड़ा सा वीडियो में दिखाऊं। डेरा क्यों था पहला के जमानो हुए जी तो बाढ़ बता दे जी की बात है। जमाना का रुख छना ही को रहे नहीं क्योंकि हरी घास हुए बाड़ा का सर हुए बाड़ा हुए बंग माँ हुए बाढ़ के सर सर बेला बड़ी बड़ी हुए तो इं लाग बोक रहे गाँव में बड़े नहीं जदी के ई गाँव में बारिश हुई है अठ जमानो लग गयो मन तो वो कारण है एक। तो घास देखो ये बस जमाना का कारण है। गाजन भी लाग रही है क्योंकि बारिश और भी आ सके लगातार आने लग रही है। आज दिन 4-5 हो गया पहला तो टप टप भी 3-4 दिन तो टप टप रही है 3 दिन हो गया लगातार बारिश हुए। ए लियो बाड़ा का सारे घास पट्टी जन लाग रही है बेल्ला दे किद्दी किद्दी मोटी हुई ओहो काकड़ी गई मतीरी बेल। हाँ अरे घास है भाई है ही बड्डो बड्डो घास झेरनिया घास है क्यों है झेरनिया घास इन्ने माँ देखो लाग रहे ए देखो दे वाह भाई वाह घान रेड़ से टोकड़िया गा दूध देव जन का घान रेड़ से टोकड़िया ने कुणी सेवा करे तो ओ देखो दे इन्ने वो सरणी लाग रही है भव्य है जो बछड़े को घास खिला रहा है। मैं थाने थोड़ा सा वीडियो में दिखाऊं। राम हूँ कोई कांटो नहीं कट जे मुंह में देवा रहे वारे वाह तक भज किने इंग डांग लाग रही आ गड्डी वाली आप साइकिल वाली किंगी हाल भाई जी बारिश हुई भी में वो झोंपड़ो है जी को कि गिर गयो पड़ गयो यार झोंपड़ो पड़ने शू वो थारे हाँ छान है जी की भी पड़ गई लाग जा रही है अठ टोकड़िया बंदड़ा छोटा छोटा तो बंग भी लाग जा रहा ईंटा पड़ गई सारे। मैं थाने थोड़ा सा दिखाऊं कच्चो झोंपड़ो बारिश की वजह वो देखो थे काला ठूं पड़ी ये ईंटा एक तो खंडर से उग गयो झोंपड़ो जी को पहला बहुत बढ़िया हो अब वो खंडर उगे पड़ गयो वो अठू पड़ने शू एर ए ईंटा की दीवार जी की पड़ गई छान पड़ गई। छान में घाया टोकड़िया बंदड़ा तो बच गया लगी को नहीं क्योंकि 5 मिनट पहला 12 बांध दिया 12 बांध बाद में आ पड़ गई सज्जार। ए लो घास पट पट के गए नहीं रहे सुलोचना क्या बात है दांती की और जरूरत पड़ेगी इनमें हैं खटे अठ आलू तो अब के आलू हुआ है तो हैं तो ठीक आलू बोया देना हुई सी ए आ गए ने भी नीरो भाई ए भी अड्डी क्या था ने कह रहे हो घास ले गया रहा बट्ठू क्यों ले रहा और पट गया नीरो इतना के है वो नीर दिया apa daing kau dinai dinane हने मारो हने मारो वीडियो शौक लगे लाइक कमेंट शेयर करियो चैनल सब्सक्राइब कर दियो जरूर जरूर। और गाया ने नीरी माँ सुलोचना और मैं थोड़ा भव्य सारो लगे क्यों लार ने कचरो घणो उगेड़ो तो वीडियो थाने शौक लगे पूरो देखो थैंक यू धन्यवाद।